आखिर रावण को मारने के लिए भगवान राम को धनुष बाण उठाना ही पड़ा और कंस को मारने के लिए कृष्ण को सुदर्शन उठाना ही पड़ा। अगर शांति से ही सारी चीजें हो जाती, ये मैं भी जानता हूं कि मैं चेतावनी दे रहा हूं, तब भी बहुत सारे अपराधी ऐसे होंगे जो सुधरेंगे नहीं। उनको ठीक करने के लिए हमें सख्त कदम उठाने तो पड़ेंगे ही। बाबा बुलडोजर उत्तर प्रदेश में माफिया के खिलाफ एक ब्रांड बन गया है। जहां जहां माफिया ने अवैध तरीके से अपना काला साम्राज्य खड़ा किया, वहां वहां बाबा का बुलडोजर गरज रहा है।